सर्दियाँ आ चुकी है और आया है जुकाम, तो ये काढ़ा झटपट से अपने घर पे बनाएं। दादी नानी के टाइम का ये काढ़ा बनाने के लिए अदरक, लौंग, काली मिर्च को कूट लें। कूटने के बाद एक पैन में 1 गिलास पानी गर्म करें, इन सबको डाल दें। फिर तुलसी के पत्ते लें, उसको भी पानी में डाल दें। आधा चम्मच नमक भी डाल लें। फिर आपको खौला लेना है। 1 गिलास पानी जब तक आधा गिलास ना हो जाए तब तक इसको खौलाते रहें। फिर इसको छान लें। आपका काढ़ा है तैयार। एक बार में पी के ही आपको रिजल्ट पता चल जाएगा और 2-3 बार पीने में तो जुकाम इतनी दूर भाग जाएगा कि वो बस पकड़ के भी नहीं आ पाएगा। ऐसे ही और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। थैंक यू।